इंच है। अब ये 7 पर एक निशान लगाए, एक 14 पे लगाए, एक 21 पे लगाए हैं। अब उसके बाद ये सीना ऐसे निशान लगा दीजिए। ये कमर के हैं, ये हिप के हैं। सीना आपको नाप लेना है। ये 20 है तो 10 पे इसको निशान लगाना है। 10 है ये। आपके कमर है 18 है तो 9 पे लगा दीजिए। 9 सही है। फिर आपके हिप वाला लगाना है। 10.5 21 है, 10.5 पे ये भी आएगा।